Good morning, students. This video is for class 7th, and now we are going to start a new chapter, that is respiration in plants. My name is Deepshikha, and before you watch this video, make sure you like the video and you subscribe the channel as well, that is Cynthia's Appetite. So we are going to start respiration in plants, a new chapter. So let's start with the introduction. He's saying all living organisms need energy to carry out many physical and metabolic activities. अब इसका मतलब क्या है? He's saying जो सारे living organisms हैं, the word organisms मतलब कि जीव. जीव means plants, animals, human beings और microorganisms. ठीक है? All the living organisms सबको energy चाहिए. किस चीज के लिए energy चाहिए? काम करने के लिए. कौन से काम करने हैं उन्होंने? Physical and metabolic activities. Activities means works and physical means those activities which are done outside our body. For example, running, walking, I'm holding this pencil, then I'm picking this pencil. For this also, I need energy. So, physical activities means the activities which are done outside of a body, and metabolic activities means the works which are done inside of a body. For example, breathing, respiration, digestion. Okay, all these activities. So, sub activities के लिए हमें energy चाहिए, चाहे वो हमारे body के बाहर हो रही हैं, चाहे body के अंदर हो रही हैं. Okay, so he's saying the energy we get. So, energy we get from the food we eat. ठीक है, which is made by the green plants by the process of photosynthesis. ठीक है, we get energy when we eat the food. Okay, and the food is made only and only by green plants. Remember, you have to write this word green. If you're not writing green, you're writing only plants, that is wrong. Because only green plants can make their food which are having chlorophyll in them. So green plants make food by the process of photosynthesis, and the food they make is called glucose. And glucose is actually carbohydrate. ठीक है, for example, आपने छोटे classes में पढ़ा होगा that there are 5 different types of nutrients are there. Carbohydrates, vitamins, minerals, fats are there. So glucose is a type of carbohydrate only. We get energy when we eat the food. Food is made by the green plants by the process of photosynthesis करके बनाते हैं, and the food they make is actually glucose, which is a carbohydrate. Now let's start what actually is respiration. अब देखो, हमने food खाया, the food we eat, ठीक है, and oxygen we breathe in. तो हमने food खाया है और oxygen हम breathe in कर रहे हैं, तो क्या हो रहा है? ये जो food है, it is broken down by oxygen. Oxygen जो है वो food को break कर देता है, तोड़ देता है into 3 different parts. Number 1, carbon dioxide. You have already done this in class 6 that the short form of carbon dioxide is CO2. The formula is CO2. And it also makes water. Short form of water is H2O. And energy is made. This energy is called ATP. This we will do afterwards. होता क्या है respiration में? There is a lot of difference between respiration and breathing. Breathing का मतलब होता है सांस लेना. Breathe in, breathe out. Oxygen अंदर, carbon dioxide बाहर. That is simply breathing. But respiration का मतलब क्या है? जो हम oxygen breathe करके अंदर ले रहे हैं, वो oxygen will break the food. It will break the food and it will give us energy. Energy के साथ साथ वो हमें दो waste चीजें दे रही हैं. That is carbon dioxide and water. Okay, so this is what is respiration. Respiration means the food is broken down by oxygen. Food जो है उसको break down करना है oxygen ने, and वहाँ से हमें मिलती है energy. ठीक है, and carbon dioxide and water they are also formed, and this energy is called ATP. अब ATP क्या है? We will do this afterwards. ठीक है, but actually so ATP is the molecule which gives us energy to do many activities for our survival. Survival का मतलब है live करने के लिए, जिंदा रहने के लिए. The energy is given by ATP. He is saying respiration takes place in every cell of a plant and in every part of a plant also. कि plant के हर एक cell में respiration होती है, हर cell में. चाहे वो cell जो है वो roots का है, चाहे stem का है, चाहे fruits का है. Don't think that the fruits don't respire. Fruits को भी respiration करते हैं, leaves also respire,
every part of the plant, whether it is leaf, roots, stem, fruits or buds, सारे ही respiration करते हैं. Same in our case also, in our body also, all the parts of our body respire, even our skin also, and every cell of our body respires, do respiration. So now the definition of respiration is the process of breaking down food using oxygen to give energy as ATP. कि ये एक ऐसा तरीका है, the process, ऐसी process जिससे हमारा food, हमारा जो glucose है, that is broken down, okay, using oxygen. Oxygen उसको तोड़ती है and फिर उससे हमें energy मिलती है. वो energy हम एटीपी की फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं अपने सेल्स के अंदर. ओके, नाउ व्हाट इज एटीपी, द फुल फॉर्म ऑफ एटीपी, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इट कैन कम इन द एग्जाम आल्सो. द फुल फॉर्म ऑफ एटीपी, इट इज एडीनो, एडीनोसिन, एडीनोसिन ट्राइफॉस्फेट. सो द फुल फॉर्म ऑफ एटीपी इज एडीनोसिन ट्राइफॉस्फेट. इट इज़ एन एनर्जी रिच केमिकल सब्सटेंस. ये एक ऐसा सब्सटेंस है जिसके अंदर, केमिकल सब्सटेंस है जिसके अंदर बहुत सारी एनर्जी स्टोर हुई हुई है. लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल. यू माइट हैव सीन द बैटरीज इन योर कार्स, ओके, इन योर टॉय कार्स और इन योर रिमोट्स देयर आर बैटरीज. ठीक है, सो अगर आपने कभी उस बैटरी या सेल को खोला हो तो आपने उसके अंदर केमिकल सा आप देखते हो, एक पाउडर सा देखते हो. ओके, तो उस अगर आप बैटरी डालोगे कार के अंदर, देन ओनली द कार विल वर्क, देन ओनली द कार विल मूव. सेम वे एटीपी एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस है जिसके अंदर बहुत सारी एनर्जी स्टोर है. जब हमारे बॉडी को एनर्जी चाहिए होती है फ्यूचर में, तो क्या होता है, ये एटीपी ब्रेक होके एनर्जी दे देती है. हमने खाना खाया, खाना हमने खाया, ऑक्सीजन ने आके उस खाने को ब्रेक किया, एनर्जी दी, वो एनर्जी एकदम से एटीपी बन गई और एटीपी जाके हमारे सेल्स में स्टोर हो गई. सपोज मैंने खाना खाया अभी, ओके, खाना जो था उसको ऑक्सीजन ने ब्रेक किया और एनर्जी बना दी, वो एनर्जी एटीपी की फॉर्म में जाके मेरे सेल्स में स्टोर हो चुकी है और मैं बैठी हूँ, आई एम नॉट डूइंग एनीथिंग. नेक्स्ट, आफ्टर टू आवर्स आई गो फॉर अ वॉक आउटसाइड, तो वॉक करने के लिए मुझे एनर्जी चाहिए. सो व्हाट विल देन हैपन, द एटीपी जो मेरे सेल्स के अंदर है, दैट विल ब्रेक, ठीक है, एंड विल रिलीज द एनर्जी. जब मेरे को ज़रूरत है तब मेरे सेल्स के अंदर जो एटीपी है वो एनर्जी रिलीज करेंगे. ओके, सो रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस पार्शली इन द साइटोप्लाज्म एंड पार्शली इन द माइटोकॉन्ड्रिया. हमने ये बात की कि रेस्पिरेशन हमारी बॉडी के हर सेल के अंदर होती है. ठीक है, अब सेल के अंदर रेस्पिरेशन कहाँ पे होती है, सेल के अंदर रेस्पिरेशन पार्शली का मतलब हेयर पार्शली मीन्स हाफ. तो हाफ रेस्पिरेशन हो रही है साइटोप्लाज्म में एंड हाफ रेस्पिरेशन इज डन इन द माइटोकॉन्ड्रिया. यू हैव ऑलरेडी स्टडीड द चैप्टर द सेल इन योर क्लास सिक्स. ठीक है, द सेल इज हैविंग अ लिक्विड इन साइड इट दैट इज कॉल्ड साइटोप्लाज्म. द सेल इज ऑल्सो हैविंग एन ऑर्गेनेली कॉल्ड माइटोकॉन्ड्रिया विच इज कॉल्ड द पावर हाउस ऑफ द सेल, जो एनर्जी बनाता है. तो रेस्पिरेशन जो है वो हाफ साइटोप्लाज्म में होती है, हाफ माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, तो एनर्जी दोनों में प्रोड्यूस हो जाती है. नेक्स्ट ही सिंग, क्योंकि जो रेस्पिरेशन है वो सेल्स के अंदर हो रही है, इसलिए हम इसको सेलुलर रेस्पिरेशन भी बोलते हैं. सेल से याद रखना है, बिकॉज द रेस्पिरेशन इज अकरिंग इनसाइड द सेल, इट इज ऑल्सो कॉल्ड द सेलुलर रेस्पिरेशन. वंस अगेन आई एम रिवाइजिंग, वॉट इज रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिससे हमारा जो फूड है, ग्लूकोज है, उसको ऑक्सीजन ब्रेक करती है टू रिलीज एनर्जी, एंड वही एनर्जी हमारी बॉडी में एटीपी की फॉर्म में स्टोर हो जाती है. फुल फॉर्म ऑफ एटीपी इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज एडीनोसिन ट्राइफॉस्फेट. ये हमारे सेल्स में जाके स्टोर हो गई. नाउ व्हेन माय बॉडी विल नीड एनर्जी, व्हाट विल हैपन, जो एनर्जी सेल्स के अंदर स्टोर है एज एटीपी, दैट एनर्जी, ठीक है, एटीपी विल ब्रेक टू गिव एनर्जी जब मेरे को ज़रूरत पड़ेगी. सो रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस पार्शली, पार्शली मीन्स हाफ साइटोप्लाज्म में, हाफ माइटोकॉन्ड्रिया में. एंड दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, वाई रेस्पिरेशन इज कॉल्ड सेलुलर रेस्पिरेशन, बिकॉज रेस्पिरेशन अकर्स इनसाइड द सेल. हर सेल के अंदर रेस्पिरेशन होती है, हमारी बॉडी के हर पार्ट के अंदर रेस्पिरेशन हो रही है, इवन इन प्लांट्स ऑल्सो. एवरी पार्ट ऑफ द प्लांट रिस्पायर्स, वेदर दे आर लीव्स, फ्रूट्स, बर्ड्स, एक्सेट्रा. सो रिमेंबर टू लर्न एटीपी, वॉट इज द फंक्शन ऑफ एटीपी. इट इज अ केमिकल सब्सटांस दैट स्टोर्स एनर्जी, जिसमें बहुत सारी एनर्जी है, एंड इट इज अ केमिकल. ओके,
Okay, now the next topic is respiration and breathing are not same. Many students are confused that breathing and respiration are one and the same thing, but no. Now let's discuss that how they both are different. Breathing का मतलब होता है जब आप सांस अंदर लेते हैं और सांस बाहर छोड़ते हैं, ठीक है? It is only a mechanical process. Mechanical means which involves your outside body. It occurs outside of a body only. ठीक है? Taking in of air is called inhaling. Inhaling and giving out air is called exhaling. So breathing means inhaling then exhaling. Saans andar lena, saans bahar chhodna. That is, breathing is a mechanical process. Mechanical means it occurs outside our body. However, respiration is a biochemical process. Biochemical process, here the word chemical is written because in case of breathing, a chemical is formed. Hum ek chemical khate hain, usse ek aur chemical बनते हैं. जो हम ग्लूकोज खा रहे हैं, फूड खा रहे हैं, दैट इज अ केमिकल. एंड जो एटीपी बन रही है, दैट इज आल्सो अ केमिकल. सो इट इज अ बायोकेमिकल प्रोसेस जो हमारे सेल्स के अंदर हो रहा है. एंड इसमें ग्लूकोज इज ब्रोकन डाउन विद द हेल्प ऑफ ऑक्सीजन टू गिव एनर्जी एज एटीपी. ओके, सो दिस इज अ डिफरेंस इन रेस्पिरेशन एंड ब्रीदिंग. ओके, सो ब्रीदिंग इज ओनली अ मैकेनिकल प्रोसेस, रेस्पिरेशन इज अ बायोकेमिकल प्रोसेस. रेस्पिरेशन अकर्स inside a cell, breathing occurs outside the cell. Breathing involves inhaling and exhaling. Teen points are in difference ke. Here, respiration means breaking of food, that is glucose, using oxygen to give energy as ATP. Now, let's look at the equation of respiration. रेस्पिरेशन में क्या होता है, द ग्लूकोज विच वी ईट फूड इज ब्रोकन डाउन बाय ऑक्सीजन टू गिव थ्री प्रोडक्ट्स. प्रोडक्ट्स मतलब तीन चीज़ें जो बाद में बनती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर एंड एनर्जी. एनर्जी एज एटीपी. हमने खाना खाया, हमने ग्लूकोज खाया, उस ग्लूकोज को ऑक्सीजन आके तोड़ दिया, तीन चीज़ें बनाई हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर एंड एनर्जी. ओके, इन तीनों में से एनर्जी इज़ द वन विच वी नीड. ये एक ऐसा प्रोडक्ट है, मेन प्रोडक्ट है, मेन प्रोडक्ट जो हमें नीडेड था, ठीक है? लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, दे आर द साइड प्रोडक्ट्स और बाय प्रोडक्ट्स विच आर नॉट नीडेड. ओके, रिमेंबर दिस थिंग. जब ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ, मतलब ऑक्सीजन ग्लूकोज को ब्रेक करता है, थ्री प्रोडक्ट्स आर फॉर्म, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर एंड एनर्जी. हमें चाहिए ओनली एनर्जी, सो एनर्जी इज अवर मेन प्रोडक्ट. ओके, वेयर एज कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर आर द साइड प्रोडक्ट्स और द बाय प्रोडक्ट्स विच वी डोंट वॉन्ट. ओके, इन दोनों में से भी कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर में इन दोनों में से भी कार्बन डाइऑक्साइड इज हार्मफुल. ओके, अगर ये बॉडी में हमारे एक्यूमुलेट हो जाए, सी हियर, आउट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड इज अ वेस्ट प्रोडक्ट एज इट्स एक्यूमुलेशन और स्टोरेज इन द बॉडी इज हार्मफुल. अब इन दोनों साइड प्रोडक्ट्स में से वो बोल रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो वेस्ट है, हमारी बॉडी को बिल्कुल भी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं चाहिए, क्योंकि अगर ये कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी में एक्यूमुलेशन हो गई, इसकी एक्यूमुलेशन का मतलब होता है जमा होना, स्टोर होना, ठीक है? अगर ये जमा हो गया तो ये हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल हो सकता है. तभी हम एक्सहेल करके कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देते हैं. जब हम सांस बाहर छोड़ते हैं तो थोड़े से ही वाटर वेपर्स भी बाहर निकलते हैं, हमारी सांस में से पानी भी बाहर निकलता है. नॉट वाटर, इट इज एक्चुअली वाटर वेपर्स. ओके, सो थ्री प्रोडक्ट्स, सी हियर, थ्री प्रोडक्ट्स, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर एंड एनर्जी. एनर्जी इज द मेन प्रोडक्ट. कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, दे आर साइड प्रोडक्ट्स और बाय प्रोडक्ट्स. इन दोनों में से कार्बन डाइऑक्साइड इज द वेस्ट प्रोडक्ट. ओके, नाउ देयर इज अनदर टर्म, ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज. बार बार ये आपको बार बार आएगा. ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज मीन्स ब्रेकिंग ऑफ ग्लूकोज यूजिंग ऑक्सीजन. दिस इज द मीनिंग ऑफ ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज, की ग्लूकोज की ब्रेकिंग करना यूजिंग ऑक्सीजन. Okay, now the next topic is types of respiration. This you have done in your 6th standard as well. So there are two types of respiration are there, and this is a very very important topic. The two types of respiration are aerobic. Okay, remember the word aerobic. And second is anaerobic respiration. Aerobic respiration and anaerobic respiration. So aerobic mein kya hota hai? The oxidation of glucose takes place in the presence of oxygen. Ki agar hume glucose ko oxidation karni hai, glucose ki usko break karna hai, to we need oxygen. Lekin is case mein kya hai? Ki agar glucose ko aapne break karna hai, to aapko oxygen ki zarurat nahi hai. In this case, oxidation of glucose takes place in the presence of oxygen.
oxygen. Here oxidation of glucose takes place in the absence of oxygen. अब आप सोचेंगे कि मैम इन्होंने ऑक्सीजन तो अंदर लिया नहीं है, इनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, मतलब ये सांस नहीं ले रहे. एक्चुअली देर आर सर्टन ऑर्गेनिजम्स, देर आर सर्टन एनिमल्स विच डू नॉट नीड ऑक्सीजन फॉर रेस्पिरेशन. वो जब ब्रीथ करते हैं तो वो अंदर ऑक्सीजन लेते हैं लेकिन वो उसको एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए यूज़ नहीं करते. ओके, सो एरोबिक रेस्पिरेशन अकर्स इन प्लांट्स एंड इन हायर एनिमल्स. हायर एनिमल्स का मतलब है काओ, डंकी, बफलो, वी ह्यूमन बींग्स, ऑल द एनिमल्स. लेकिन एनएरोबिक रेस्पिरेशन अकर्स इन लोअर एनिमल्स लाइक बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, इन सब में. ओके, यहां पे क्या होता है, वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल ब्रेक्स टू गिव 38 एटीपी मॉलिक्यूल्स. एक ग्लूकोज अगर हमने खाया तो उससे हमें 38 एटीपी मॉलिक्यूल्स मिलते हैं. लेकिन यहां पे अगर एक बैक्टीरिया एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज खा रहा है तो द बैक्टीरिया विल गेट ओनली 2 ATP एनर्जी, 2 ATP मॉलिक्यूल्स. तो देखो एनर्जी प्रोड्यूस इस केस में ज्यादा है 38 ATP, इस केस में एनर्जी प्रोड्यूस बहुत कम है 2 ATP. अब आप सोचेंगे कि इतनी सी एनर्जी को लेके वो क्या करेगा, बिकॉज द ऑर्गेनिज्म इज वेरी स्मॉल. माइक्रो ऑर्गेनिज्म है एक बैक्टीरिया या वायरस, इतना छोटा है कि उसको एनर्जी बहुत कम चाहिए. ओके, नेक्स्ट इज इन दिस कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज अकर्स. कंप्लीट ऑक्सीडेशन का मतलब है जितना हमने ग्लूकोज खाया सारा का सारा ग्लूकोज ब्रेक होके हमें एनर्जी दे देता है. ये नहीं कि हमारी बॉडी में ग्लूकोज जमा हो जाता है या वेस्ट निकल जाता है बाहर. नो, जितना ग्लूकोज हमने खाया होल ग्लूकोज चेंजेस इनटू एनर्जी. ओके, हैवर इन केस ऑफ एनएरोबिक रेस्पिरेशन इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज टेक्स प्लेस. कुछ ग्लूकोज जो है वो ब्रेक हो जाता है ऑक्सीजन की हेल्प, कुछ ग्लूकोज ब्रेक होकर एनर्जी दे देता है एंड रेस्ट ग्लूकोज इज जस्ट अ वेस्ट. ओके, हेयर द बाय प्रोडक्ट्स आर कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. वी हैव ऑलरेडी डन द इक्वेशन ऑफ रेस्पिरेशन, उसमें मैंने लिखा था ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन गिव्स कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर प्लस एनर्जी, और कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर वर द बाय प्रोडक्ट्स. आई जस्ट नाउ टोल्ड यू. वेयर एज इन दिस केस द बाय प्रोडक्ट्स आर कार्बन डाइऑक्साइड एंड इथाइल एल्कोहल. दिस यू हैव टू रिमेंबर, कार्बन डाइऑक्साइड सेम है लेकिन इथाइल एल्कोहल इस केस में बनता है इन केस ऑफ बैक्टीरिया, फंगस, वायरस एक्सेट्रा. सो नाउ लेट्स लुक एट द इक्वेशंस ऑफ रेस्पिरेशन. फर्स्ट इज एरोबिक. एरोबिक वाली में ग्लूकोज की ब्रेक डाउन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रही है. वी नीड ऑक्सीजन, ठीक है, तो ऑक्सीजन ग्लूकोज को ब्रेक करेगा, दो बाय प्रोडक्ट्स बनाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, एक मेन प्रोडक्ट बनाएगा 38 ATP. नाउ यू विल राइट दिस इक्वेशन. आपने वहां पे एनर्जी एटीपी नहीं लिखना. अगर आपको क्वेश्चन आए पेपर में राइट द इक्वेशन फॉर एरोबिक रेस्पिरेशन, प्लीज राइट हियर 38 ATP. एरोबिक में 38 ATP बनते हैं. नेक्स्ट एनएरोबिक रेस्पिरेशन में मैंने आपको बताया कि ग्लूकोज को ब्रेक करने के लिए हमें ऑक्सीजन नहीं चाहिए. आई हैव नॉट रिटन हियर ऑक्सीजन, नो ऑक्सीजन. कार्बन डाइऑक्साइड सेम है लेकिन वाटर की जगह यहाँ पे इथाइल अल्कोहल बन रहा है एंड एटीपी के भी सिर्फ 2 मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं. यहाँ पे एनर्जी बहुत कम बन रही है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बन रही है. ओके, नाउ लेट्स रिवाइज द 2 टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन. There are 2 types of respiration, aerobic respiration and anaerobic respiration. Aerobic respiration में अगर आपने glucose को break करना है तो oxygen की presence ज़रूरी है, लेकिन anaerobic में अगर आपने glucose को break करना है, उसकी oxidation करनी है, you don't need oxygen. ये higher animals और plants में होता है. हमारे case में भी aerobic respiration हो रही है लेकिन anaerobic respiration occurs in lower animals like microorganisms, bacteria, virus, fungus. इसमें 1 glucose 38 ATP मॉलिक्यूल्स देगा, इसमें 1 ग्लूकोज सिर्फ 2 ATP मॉलिक्यूल्स देगा. एनर्जी प्रोड्यूस इसमें बहुत ज्यादा है क्योंकि हमने बहुत सारे काम करने हैं, 38 ATP बन रहे हैं. यहां पे एनर्जी प्रोड्यूस बहुत कम है क्योंकि वो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसने काम ज्यादा नहीं करना, 2 ATP ही बन रहे हैं. यहां पे ग्लूकोज की कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो रही है, कंप्लीट ब्रेकडाउन. जितना ग्लूकोज खाया उतना सारा ब्रेक होकर एनर्जी दे रहा है. यहां पे ग्लूकोज की इनकंप्लीट ऑक्सीडेशन, हियर complete oxidation, here incomplete oxidation of glucose is occurring. Here the byproducts, see here, here the byproducts are carbon dioxide and water, here the byproducts are carbon dioxide and ethyl alcohol. दोनों में देखो फर्क क्या है, ग्लूकोज ग्लूकोज दोनों में ग्लूकोज की हमने क्या करनी है, ऑक्सीडेशन. पहले में ऑक्सीजन चाहिए, दूसरे में ऑक्सीजन नहीं चाहिए. दोनों एनर्जी बनाएंगे, फर्स्ट में 38 ATP बन रहे हैं, सेकंड में 2 ATP बन रहे हैं, एनएरोबिक में 2 ATP. बाय प्रोडक्ट्स यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड वाटर, हियर द बाय प्रोडक्ट्स आर कार्बन डाइऑक्साइड एंड इथाइल एल्कोहल.
Okay, now the next topic is combustion. Combustion means burning. Okay, don't get confused that what is combustion. Combustion actually is burning. And in your sixth chemistry, you have already done that to burn something, oxygen is needed. Whether you want to burn a paper, wood or a candle, you need oxygen for burning. Last time in your sixth class, you have done an experiment that if you are burning a candle and if you place a glass over the candle will stop burning after some time because jitni bhi uske andar oxygen thi, the whole oxygen has been used up by the candle for burning. So combustion means burning, and burning ke liye we need oxygen. Now he is saying when we burn wood, what will happen? See here, wood ko jalana hai, jalane ke liye oxygen chahiye. Jab aap usko jalaoge to aapko do cheeze dikhai dengi, aapko heat bhi feel hogi and you will also see light and ash bhi aapko milegi. Ash means swa. तो हीट भी प्रोड्यूस होगी, लाइट भी निकलेगी और ऐश भी बनेगी. एंड टू मोर थिंग्स आर प्रोड्यूस्ड, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. वाटर ये नहीं है कि आपको पानी बाहर निकलेगा, दिखाई निकलता हुआ दिखाई देगा. नो, दिस इज नॉट वाटर, दिस इज एक्चुअली वाटर वेपर्स दैट आर रिलीज इन टू द एयर. ओके, सो वेन एवर वी बर्न एनीथिंग, हेयर आई एम बर्निंग वुड, यू कैन टेक पेपर हेयर, क्लॉथ हेयर, एनीथिंग यू कैन टेक. सो फॉर बर्निंग वी नीड ऑक्सीजन. वेन वी बर्न एनीथिंग, ठीक है, टू थिंग्स आर ऑलवेज रिलीज, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर ऑलवेज प्रोड्यूस्ड, ठीक है, टुगेदर विद एनर्जी. ये दोनों एनर्जी हैं, हीट भी प्रोड्यूस होगी, लाइट भी प्रोड्यूस होगी एंड ऐश इज गिवन आउट. ओके, नाउ ही सेइंग बट व्हाट आर द डिफरेंसेस बिटवीन रेस्पिरेशन एंड कंबस्टन. रेस्पिरेशन जो होती है वो लिविंग सेल्स में होती है, हमारी बॉडी में, प्लांट्स में, एनिमल्स में, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में. लेकिन कंबस्टन नॉन लिविंग थिंग्स में होती है, जैसे कि पेपर, वुड, क्लॉथ एक्सेट्रा. सो दिस अकर्स इन लिविंग सेल्स, दिस अकर इन नॉन लिविंग सेल्स. रेस्पिरेशन अकर्स एट रूम टेम्परेचर. जैसे आप नॉर्मल टेम्परेचर पर बैठे हैं तो आप सांस ले रहे हैं, तो रेस्पिरेशन अकर्स एट नॉर्मल टेम्परेचर. आपको आग लगाने की जरूरत नहीं है. लेकिन अगर आपने कंबस्टन करनी है, बर्न करना है, तो यू नीड सम हायर टेम्परेचर फॉर कंबस्टन और फॉर बर्निंग. ठीक है, आपको पहले नाउ द थर्ड पॉइंट इज रेस्पिरेशन इज अ वेरी वेरी स्लो प्रोसेस. ठीक है, रेस्पिरेशन करने के लिए 2-3 घंटे लग जाते हैं. अगर आपने खाना खाया है तो इट डजेंट मीन दैट द फूड विल यू नो गिव यू एनर्जी इन 1 आवर ओनली. इट विल टेक 2-3 आवर्स टू गिव एनर्जी. हाउएवर कंबस्टन इज अ वेरी फास्ट प्रोसेस. आप देखेंगे कि पेपर जो है वो 5 मिनट में जल जाता है. ठीक है, इन दिस केस एनर्जी इज रिलीज एज ATP. वी हैव ऑलरेडी डन इन रेस्पिरेशन, द एनर्जी इज गिवन आउट एज ATP. हाउएवर इन केस ऑफ कंबस्टन द एनर्जी इज गिवन आउट एज heat and light, in the form of heat and light. Now in this case, in case of respiration, glucose will give carbon dioxide and water. आपने देखा कि glucose जो है वो carbon dioxide and water देता है, लेकिन बहुत सारे steps में देता है. जैसे अगर हमने खाना बनाना है तो what we will do, first you will you know आप आटा छानेंगे, फिर उसको गूंदेंगे, then you will make a पेड़ा and then you will make a चपाती. ठीक है, so many steps. Same way in respiration, the glucose will give carbon dioxide and water in many steps. However, in case of combustion, glucose or any you know product, food etc. or wood, paper, it will give carbon dioxide and water in only one step. आपने सिर्फ उसको आग लगानी है and it will simply give you carbon dioxide and water. Next, this sixth point is important for you. He is saying in respiration, enzymes are involved. Now, what are enzymes? Enzymes in our body are certain chemicals जो हमारी body के reactions को बहुत ज़्यादा fast कर देते हैं. For example, अगर आपने breakfast खाया है, अगर हमारी body में enzymes ना होते तो वो breakfast को digest होने में 5-7 days लग जाते हैं. लेकिन क्योंकि our body is having enzymes, तो वो जो breakfast है वो 1 या 2 hours में digest हो जाता है. So, respiration को fast करने के लिए our body is having enzymes. लेकिन combustion को fast करने की ज़रूरत नहीं है, enzymes की ज़रूरत नहीं है, combustion is already very very fast. Next, he is saying, in case of respiration, जो energy हमारी body बनाती है उसको हम store करके रख लेते हैं for future cells के अंदर. As I have already told you, the energy is stored as ATP inside your cells. लेकिन combustion में अगर paper जल जाता है तो बाद में जो energy निकलती है, heat and light, you cannot store that energy. Okay, so these are the differences between combustion and respiration. So what are the differences between respiration and combustion? Respiration होती है living cells में, like plants and animals.
कंबस्टन होती है नॉन लिविंग सेल्स में लाइक पेपर वुड कैंडल एक्सेट्रा. रेस्पिरेशन रूम टेम्परेचर पे हो जाती है, नॉर्मल टेम्परेचर पे हो जाती है जैसे हम लोग अब बैठे हैं, हमें इसमें आग लगाने की ज़रूरत नहीं है. लेकिन कंबस्टन अकर्स एट वेरी हाई टेम्परेचर, यू नीड टू बर्न द पेपर ताकि वो पूरी तरह जल जाए. रेस्पिरेशन स्लो प्रोसेस है, खाने को खाने से एनर्जी मिलने इफ़ यू वॉन्ट टू गेट एनर्जी फ्रॉम द फूड इट टेक्स एटलीस्ट 3 to 4 hours टू गेट एनर्जी. हावर कंबस्टन इज अ वेरी फास्ट प्रोसेस, इसमें एनर्जी रिलीज होती है एज ATP, इसमें एज हीट एंड लाइट. यहाँ पे ग्लूकोज विल गिव कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर इन मेनी स्टेप्स. धीरे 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 रेस्पिरेशन होती है तो स्टेप्स बहुत सारे लगते हैं. यहाँ पे द एनर्जी इज रिलीज्ड, ग्लूकोज विल गिव कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर इन जस्ट वन स्टेप. एकदम से जलने के बाद हवा में कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर निकल जाता है. यहाँ पे एंजाइम्स की जरूरत नहीं होती है, यहाँ पे एंजाइम्स आर नीडेड बिकॉज इट इज़ वेरी स्लो प्रोसेस. तो प्रोसेस को फास्ट करने के लिए वी नीड एंजाइम्स, बट हेयर नो एंजाइम्स आर नीडेड बिकॉज ऑलरेडी दिस प्रोसेस ऑफ कंबस्टन इज वेरी वेरी फास्ट. यहाँ पे हम एनर्जी को फ्यूचर पर्पज के लिए स्टोर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें एनर्जी को फ्यूचर पर्पस के लिए हम स्टोर नहीं कर सकते क्योंकि वो हीट एंड लाइट की फॉर्म में रिलीज हो जाती है. नाउ व्हाट आर द सिमिलैरिटीज बिटवीन रेस्पिरेशन एंड कंबस्टन. सी रेस्पिरेशन एंड कंबस्टन दोनों में हमें ऑक्सीजन चाहिए. रेस्पिरेशन में ग्लूकोज को अगर आपने ब्रेक करना है तो यू नीड ऑक्सीजन. कंबस्टन में अगर आपने वुड पेपर किसी भी चीज़ को जलाना है तो यू नीड ऑक्सीजन. दोनों में एंड में एनर्जी रिलीज होती है, एक में ATP बनती है, एक में हीट एंड लाइट बनती है. दोनों में एंड में कार्बन डाइऑक्साइड वाटर वेपर्स भी रिलीज होते हैं. सो दीज आर द सिमिलैरिटीज बिटवीन रेस्पिरेशन एंड कंबस्टन. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द पार्ट वन ऑफ रेस्पिरेशन इन प्लांट्स चैप्टर. आई होप यू एंजॉयड एंड यू हैव लर्न समथिंग न्यू इन दिस वीडियो. प्लीज लाइक एंड क्लिक ऑन द लाइक बटन एंड डू कॉमेंट also in the comment section and subscribe the channel also. Thank you.